पर्वत प्रकृति की शानदार रचनाओं में से एक है। यह प्रकृति की महानता और साहसिकता का प्रतीक है। पहाड़ी की ऊंचाइयों पर धरती की अद्वितीय सौंदर्यता छिपी होती है। यह ऊंचाई खड़ी और मजबूत होती है, जो मनुष्यों को आश्चर्यचकित कर देती है। पर्वत की चोटियां धरा से ऊपर उठी होती हैं और आसमान को छूती हैं। इन चोटियों पर बर्फ का चमकता हुआ मनोहारी पर्दा सजता है, जिसे हिमशिखर कहा जाता है। पहाड़ी की चोटियों से हम सौंदर्य की नई ऊंचाइयों तक नजर कर सकते हैं। पर्वत के बारे में इतनी बात हो गई, तो अब पर्वत से सवाल आपको हमें बताना है। विश्व का सबसे ऊंचा पर्वत कौन सा है और उसकी ऊंचाई कितनी है? आप अपना जवाब कमेंट बॉक्स में लिखें और सही जवाब जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।